वैसे तो ईगल समुद्र से बड़ी बड़ी मछलियों और सांप को अपने पंजे में दबाकर उड़ जाता है, लेकिन समुद्र में एक छोटा सा जीव है जिसका शिकार करना तो बहुत दूर की बात है। ईगल तो उसके पास जाने से भी डरता है, और वह जीव कोई और नहीं बल्कि क्रैब यानी केकड़ा है। दरअसल जब भी ईगल केकड़े का शिकार करने की कोशिश करता है तो केकड़ा ईगल की चोंच को पूरी तरह से जकड़ लेता है और फिर काफी जोर से बाइट करने लगता है, जिस वजह से ईगल को काफी दर्द होता है और वो वही पानी में गिर जाता है।